फ़खर, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की मेरे ट्रैवल ट्रैक्टर ट्रॉली में है और आज हम जा रहे हैं, आपको दिखाते चलते हैं कि मैं ट्रॉली में आ रहा हूँ। जिससे हम पहले बारात लेने जाते थे लड़की वाली तरफ, तो हम ट्रॉली में आके जाते थे। वो इस दिस वन ऑफ हमारे साथ चलते हैं एंड आज मैं आपको बहुत अच्छी ट्रैवल दिखाने वाली हूँ। इलेक्ट्रिक ट्रॉली में ट्रैवल करना बहुत मजे का होने है। ट्रैवलिंग करने कितना मजे का आ रहा है। दिस इज़ वन ऑफ यू। मैंने आपको दिखा दिया कितना मज़ा आ रहा है। ठीक है, इस लुक ऑफ अवे। अभी मैं शेरी से मिलके आ रहा हूँ और उनकी दोस्ती और मेरी दोस्ती पक्की हो गई। फाइनली मुझे बहुत खुशी हो गई उनकी मुलाकात करके, क्योंकि मुझे बहुत लम्हा याद आ गया कि दोस्ती का पन कितने होते हैं, यारी दोस्ती और वो भी खुश हो गया, मैं भी बहुत खुश हो गया। यू कैन सी मैं पहुँच गया हूँ भाई गाँव की तरफ में पहुँच गया हूँ। दिस इज़ वन ऑफ ये पुरानी कच्ची आबादी है, ठीक है। एंड दिस इज़ फॉर ए न्यू आबादी एंड दिस इज़ फॉर एक्सचेंज, जहाँ पे TPC वाईफाई कनेक्शन अल्टरनेट हो चुका है। एंड मैं बस तो अगर आपने आपने अगर हमारे फॉलो नहीं किया तो आप सबसे पहले मेरे यूट्यूब अकाउंट को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक करें, मेरे कमेंट करें एंड मिलेंगे ये मेरे बिग फैन है। अच्छा, ये मेरे लिए रोटी फ्री में बनाता है। ये मेरे लिए रोटी फ्री में बनाते हैं, आप इसको देख सकते हैं। ये मेरा बेस्ट फ्रेंड है। अच्छा, हाय हेलो तो कर दो। क्या कहेंगे मन को जा, तू पूजा मन को जा, तू पूजा मन को जा, तू पूजा। ओके ऑलरेडी गाइस, मैं निकल आ गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने मगरिब की नमाज़ पढ़ ली है। अब इसके बाद हम जा रहे हैं, मैं आपको अपना व्यू दिखाने चलता हूँ कि इस वक्त मैं कौन सा रास्ता हूँ। लेकिन इस वक्त मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हुई है और इतनी ख़राब हुई बात नहीं सकती मैं भी कि मैं आपको बता नहीं सकती। मेरी BP बहुत ज़्यादा हाई हो चुका है और इस वक्त यार इम्पॉसिबल है कि मैं आपको, लेकिन मैंने फिर भी कोशिश कर दी है कि मैं आपको अपने ट्रेंड्स ब्लॉग में मिला दूँ और फिर उसके बाद हमारी गपशप चलेगी। इनफैक्ट इस वक्त मेरे दोस्त अब्दुल हादी आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? ठीक ठाक, अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे बड़े बुजुर्ग थे, इसलिए मैंने इनको आपके सामने शो कर दिया है। अब मैं चलता हूँ यार। बी एवरीथिंग टू केयर फॉर समवन, प्लीज़ मेरी दुआ करें। मेरी बीच बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है और मैं अपने खुद में भी नहीं रहता हूँ। इवन कि यहाँ पे फैज़ान साहब जा रहे हैं। फैज़ान साहब ठीक ठाक कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। और इस वक्त मैं चलता हूँ हमारा पुराना क्रिकेट स्टेडियम और इस वक्त हमारे बड़े फ़ैन आने वाले हैं, बहराम। हेलो भाई, ठीक ठाक। ये हमारा पुराना क्रिकेट स्टेडियम था। ये वो सीरीन था जहाँ पे हम लोग क्रिकेट खेलते थे और ये सामने का व्यू देखे गाइस यार, इतना मज़ा आ रहा है ना यार, मैं आपको बता नहीं सकता। इसलिए मैं यहाँ पे आने चाह रहा था
और ये बताए गाइस, ये पता नहीं किस टाइम की है, ये बड़ी हवेली है, ठीक है। ये सामने देखे, सामने का मंजर, सामने की आबादी मैंने आपको दिखा दी है, ठीक है, अभी गिर चुकी है। एंड इनफैक्ट मैं आपको दिखा दिया है कि यहाँ से यहाँ हमारा क्रिकेट का स्टेडियम था। अब देखें यहाँ पे हमने पिच बनाया था, और अभी भी मेरे ख्याल में क्रिकेट्स वगैरह खेलते हैं, लेकिन अभी इस वक्त कोई नहीं है क्योंकि मगरिब के बाद कोई खेलता नहीं है, तो इसी वजह से शाम हो गई है। एंड इनफैक्ट इसलिए मैंने अपने ब्लॉग स्टार्ट कर दिया कि मैं आपको दिखाते चल सकूँ अपने गाँव की हिस्ट्री। सो ये सब तो आपने देख लिया है, ठीक है। अब यहाँ से हम चलते हैं अपने घर की तरफ। एंड यार मैं बता नहीं सकता, मेरे बाजू में दर्द भी हो रहा है और मेरे बाजू में भी करंट भी आ गया है, मौजें आ रही है। एक हाथ तो मैंने ज़ख्मी किया है क्योंकि उसके ऊपर फ्लू वगैरह गिरा हुआ था। एंड रास्ते तो मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि रास्ता किस तरह का है। इफ़ इट डजंट मेक श्योर यार, ये मैं आपको बता सकता हूँ कि मैं अपने दोस्तों को आपसे किस तरह मैं मिलाना चाहता हूँ। ये मोहसिन साहब है, ठीक है, और ये उसके कुछ दोस्त है, ठीक है। यहाँ के वालेकुम अस्सलाम एवरीवन गाइस, मैंने आपको दिखा दिया कि मेरा ब्लॉग स्टार्ट हो गया, लेकिन मेरे बाजू में फिर से टाइम आ गया। क्या करूँ, नहीं मैंने थॉट कि मैं बहुत ज़्यादा मुश्किल तरीके से मैंने खुद को बचा दिया, लेकिन नहीं हो सका। सो क्या है कि ये हमारी फिर से पुरानी आबादी है। एंड मैं आपको दिखा दूँ चुका हूँ, मैं यहाँ से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हूँ। मैंने थॉट कि क्या करूँ, मुझे कोई टॉटका वगैरह बता दे। आज का हादसा मेरे लिए बहुत ज़्यादा खौफनाक हो गया क्योंकि मेरे हाथ पे मैंने किल्ट किया है खुद का, अपने आप का। वजह भी मैं खुद ही हूँ, किसी के जानलेवा हमले से मैंने खुद को दबोच दिया है। एंड इनफैक्ट ये बताइए कि गाइस आपको हमारे गांव कैसे लगा, और उम्मीद करता हूँ कि हमारा व्लॉग भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा होगा। You never disappointed यानी किस तरह के लोग हैं, क्या से क्या करते हैं। एंड क्या कह सकता हूँ मैं आवाम के पीछे, क्योंकि ये तो हर इंसान की अपनी चॉइस होती है, अपना होप होता है। एंड इनफैक्ट मैं इसके बारे में क्या करूँ, क्योंकि ये लोग ही डफर है। रास्ता चेंज हो गया मेरा, ठीक है, रास्ते मैंने चेंज कर दिया और अब मैं जा रहा हूँ अपने घर की तरफ। इनफैक्ट आपको हमारे व्लॉग पसंद आया होगा, ये है कादिज़म जी। एंड वी वन से कि मैंने आपको बहुत सारे दिखा दिए मगरिब की अज़ान से लेकर। यार गाइस मुझे वैसे हैरत हो रही है, यहाँ पे देखा अभी भी लूडो का गेम सीन चल रहा है और मैं घर की तरफ आ गया हूँ। तो घर का रास्ता देखे क्या बुरा हशर नशर हुआ है, ये बखनीर अंकल के लॉटरी की वजह से नदी का सत्यानाश भी हो चुका है। अगर आपने हमारे YouTube अकाउंट को फॉलो नहीं किया या सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन जल्दी से सब्सक्राइब करें। गाइस ये देखिए मेरे सब कुछ